वाला बनवा रहे हो? उसका नाम ही खांसी का पान है, पानी खांसी का है, उसका यही नाम है। उसमें क्या खांसी फांसी डाल दी? नहीं, खांसी नहीं डाली है, उससे खांसी सही हो जाती है। So hey guys, this is Vedant Kaushik. Welcome back to Vedant Kaushik Vlogs, जहाँ हम रोज कुछ ना कुछ अच्छा और नया करते हैं। तो आज का मेन बात यही है कि मेरे को बहुत तेज कफिंग हो गई है और मैं अब तुम कहोगे दवाई ले आओ तो दवाई खा लूंगा मैं अब जाकर। तो बस कहना मत ये वाली बात क्योंकि मेरे को पसंद नहीं कोई मेरे को कहे कि ये कर ले, ये खा ले, वो कर ले। नहीं, इंस्ट्रक्शंस मत देना मेरे को। बस ये कहूँगा मैं कि वीडियो को पूरा देखना और प्लीज़ देख लेना, अच्छी वीडियो है। वीडियो को देखते हैं और मैं जाता हूँ, हटता हूँ यहाँ से स्क्रीन पे से। आज अपने वेदांत के संग जो है वो स्कैम हो चुका है। हम इतनी दूर आए थे इसके जूते में नाल लगवाने के लिए, एनसीसी के लिए, पर जो नाल है वो यहाँ कहीं नहीं लगी और वो मेरे निराश होकर यहाँ से लौट के जाना पड़ रहा है। और सन देखो कितना अच्छा लग रहा है। हम जा रहे हैं सीधे, अभी वेदांत ब्लॉग नहीं कर पाया क्योंकि उसका मूड ऑफ था, तो मैं यहाँ से ब्लॉग कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो अभी चलते हैं आगे, ब्लॉग कंटिन्यू करें। तो हम फिर से मोमो वाले भैया के पास आ गए हैं और जैसा मैंने कल देखा आपके वैसे हमें मोमो खाने को मिल रहा है, फोटो खींच के स्नैप। तो यार जैसे मैंने कहा था कि यार अगर मेरी की मिल गई स्कूटी की तो मैं इसको खिलाऊंगा फ्राइड, तो फ्राइड खिला रहा हूँ। तो आप कह सकते हो कि यार मैं वादे का पक्का हूँ और जो अपना कहता हूँ वो पूरा करता हूँ। और मेरे सामने दीपक भी है, ये भी कह रहा खाने को। देखो देखते हैं पैसे हैं कि नहीं, तो इसको खिलाएंगे भी। आजा दीपक, हमारे आइए, मैं आपके लिए सेवा में उत्पन्न हूँ। उत्पन्न तत्पर। ये भी खाएगा। ये यार मैं लगा दिए भाई। हेलो आकाश, पिछली बार एलपी थी, इसी बार मॉन्स्टर पियेंगे, रेड बुल पी लेंगे, रेड बुल एनर्जी पी लेंगे, कुछ भी पी लेंगे। हम आए थे थोड़ा नाइट रनिंग के लिए, नाइट वॉक के लिए। कफिंग अभी भी है तो देखते हैं हम क्या ले रहे हैं। हम एनर्जी ड्रिंक ले रहे हैं कोई बढ़िया से। 50 रुपये मांगने आ गया है यार। मोटा मैंने बहुत बार सुना है तो बढ़िया ही होगी जब इतना नाम सुना है। तो नाइट वॉकर का नहीं सुना मैंने, इसलिए। तो यार आकाश की बहुत गलत बात है, उसने सारी पी ली यार। देखो सारी पीता आ रहा है और हम, और यार हमें ना मतलब बहुत कम पीने को मिली, मतलब एक या आधी घूंटी मिली मेरे को पीने को। मेरे को थोड़ी सी दे दे भाई, मैंने कहा पिया दौड़ चल के बहुत मायने। दोबारा से लड़ने लगे हैं, कोई बात नहीं यार। वाह, मतलब इतना परेशान हो गया हूँ आज मैं। पता है हमने शूज में, बूट्स में नाल लगवाने वाला था पर कहीं लगी ही नहीं। अब बोल। सो यार मतलब समझ में नहीं आ रहा है क्या करूँ। अभी अभी नोटिफिकेशन आई है कि हमारे एग्जाम्स आने वाले हैं और मतलब बड़ा लो सा फील हो रहा है। और अभी अभी हम नाइट वॉकर नाम की एक एनर्जी ड्रिंक पी के आए हैं, जो कि मैंने पहली बार ही पी है, पर पता नहीं वो असर क्यों नहीं कर रही। क्योंकि मैं बहुत लो फील कर रहा हूँ। एग्जाम्स का ऐसे ही पता लगा है, पता नहीं कैसे होगा। और बिहाइंड द सीन कुछ ऐसे हैं, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये फ्लैश वाला, ये फ्लैश वाला, ये अपना मेन कैरेक्टर। सो गाइस हमारा वेदांत यहाँ पान बनवाने आया है। किसके लिए बनवाने आए हो? अपने लिए यार। खांसी हो रही है, पता है सबको। तो काशी में पान खाते हैं? हाँ यार, खांसी का पान खाएंगे तभी खांसी सही होगी। उसमें ना मुलेठी होती है और पान तो होता ही है जो कि बहुत फायदा करता है, आपके फूड को डाइजेस्ट करता है। ऊपर से मुलेठी भी होती है, तो वो जो गले में जो भी प्रॉब्लम होगी ना। कौन सा पान बनवा रहे हो? हाँ, कौन सा वाला बनवा रहे हो? उसका नाम ही खांसी का पान है, पानी खांसी का है, उसका यही नाम है। उसमें क्या खांसी फांसी डाल दी? नहीं, खांसी नहीं डाली है, उससे खांसी सही हो जाती है। नहीं भैया से लेते हैं, बढ़िया पान बनाते हैं, मस्त एकदम। क्या रुपए को? बढ़िया एकदम। अब ये तो पता पड़ेगी, अभी जब बनाएंगे। बहुत दिन से नहीं लिया खांसी, बहुत दिन से नहीं हुई। तू चाहता क्या है कि तेरे रोज खांसी हो? नहीं, मैं बिल्कुल नहीं चाहता खांसी हो और आपके भी ना हो, पर खांसी का पान बहुत बढ़िया हो। ठीक है, हमारे वेदांत का पान बन चुका है, और वेदांत अब पान ले रहा है। कितने का है भाई वेदांत? भाई 15 रुपए का है, एकदम आपका अफोर्डेबल है और बहुत सस्ता चीप पान है, एकदम बढ़िया। तो फिर वेदांत भाई ने अब पान ले लिया है। पर यार एक टाइम था ना 5-5 रुपए के पान खाया हमने, 5 रुपए का मीठा पान। और अब भाई 15-20 बढ़िया वाला पान 15-20 से कम का नहीं मिलता, बढ़िया जो मीठा होता है।
तो यार हम भैया के पास फिर से आए हैं और दरअसल अब की बार ना हम बैटरी लेने आए हैं क्योंकि हमको जुगाड़ बनानी है, क्योंकि जब हम रात में शूट करते हैं तो ग्रेन साथ और पिक्सल्स बढ़ जाते हैं वीडियो के और क्वालिटी बहुत लो आती है, इसलिए हम भैया के पास आए जुगाड़ बैठाने। दरअसल हम ये बैटरी लेने वाले हैं और इसका कुछ करने वाले हैं, जो कि दीपक हमारा इंजीनियर है वो बनाएगा। कुछ इंजीनियरिंग हम भी कर रहे हैं, ये इसको भी हम सिखा रहे हैं। हमारा ही छात्र, तो मैं भी करूँगा यार। ये हमारा ही छात्र है, हमारा ही जूनियर है, तो ये इसको हम सिखाएंगे कैसे बनानी है। तो ये सीख जाएगा और बहुत जल्द बनाएंगे तो आपको दिखाएंगे जरूर। अभी तो हम भैया से, भैया दे दो इसको टाके वगैरह लगा दो यार। जहाँ ने ढंग से टाके लगा दियो और एक तार लगा दियो छोटा सा, प्यार हो सो तार। भैया भी बिजी हैं थोड़ा, मतलब कुछ कर रहे हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। लाइट LED बल्ब को रिपेयर कर रहे हैं। इनको भी दिखाओ। वैसे ये LED बल्ब रिपेयर कैसे हो यार, हमें भी सिखा दे। Some plates are there. We can just throw the plate with here, and I can just put it here. New plate, new plate. New plate. Now it will grow. Okay, bro. Just wait and watch. Yes, Wait and watch. And Yeah. watch. Yeah. That's the real. done bro, done. Yeah, it's just done now. It's amazing. Yeah, that's amazing. तो यार ये जो भैया है ना, ये बहुत सही भैया। हम हर बार लाइट का सामान जो अब से लेंगे इन्हीं से ही लेंगे। जैसे हमने उस दिन वो ली थी, 2 प्लेट्स ली थी लाइट की। अब से जो भी लाइट का सामान जाएगा हमारे घर में और हमारे जानने वालों के घरों में तो यहीं से ही जाएगा। तो भैया अब टाके लगा रहे हैं बैटरी में। निकल गया सोल्जर, क्योंकि हम सोल्जर बनने की पूरी ख्वाहिश है हमारी। Okay. So it's why Just prepare for the NDA exam. या भैया एकदम मौके की वारदात पर पहुंचे भैया कि NDA का एग्जाम। Just prepare for the NDA one. भैया ने धुआं निकाल दिया है थोड़ा सा इसमें से। जब कुछ तो कर रहे हैं, हमारी बैटरी को अच्छा सा बना देंगे थोड़ा, जिससे कि हमको थोड़ा सा क्या कहें कि इजी हो जाएगा उसको लाइट में फिट बैठाने के लिए। और लाइट यार देखो चाहिए ही, क्योंकि easier for you to set it up. हाँ LED It will be easier to you to set it up. बहुत इजी हो जाएगा मान लिया भैया। Just wait for a while. चलो अरे भाई तो यार हमारी जो बैटरी है ना, ये एकदम रेडी हो चुकी है। भैया ने इसमें है ना ये सो ब्रो वायर अटैच कर दी है बिल्कुल। ये बहुत सही चीज़ है। गिव मनी। हाँ मनी भी तो देना, मनी के बिना तो कुछ है ही नहीं। तो भाई को अब पैसे देने की बारी आ चुकी है। तो थोड़ा पीछे लो, हम भाई तुम्हारे आ नहीं रहे हैं पूरे। ले यार तू भी आ पहले, तेरे बिना तो काम ही नहीं है यार। लेके मत भाग जाइए क्योंकि माइक लगा हुआ है। खा ले जाऊँ फिर फोन है, तू कहे तो खा लूँ। वैसे भी अपना ही प्यारा है। सो भैया को हमारा वेदांत पैसे देते हुए इंडक्शन जो लेके आए हैं भैया, इसमें से ऐसी आवाज भैया आप शर्मा रहे हो यार ब्लॉग में आने के लिए। जो इंडक्शन जो भी इंडक्शन जो भी है जो लेके आए, ये एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से पर वर्क करता है। बट यार इसमें से जो आवाज़ आ रही है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि कोई मिल गया का जादू बुला रहे हैं ये भैया। चलो कोई नहीं, अब कोई मिल गया का जादू तो आएगा नहीं। हाँ, ऐसा ही लग रहा है, ऐसी आवाज़ आ रही है। क्या हो गया भैया इसमें? काम नहीं कर रहा। चौथी बार लाया, 4th टाइम लाया पर काम नहीं। भैया फिर तो जाने जे तुम्हें दियो का भाई लौटा के आओ, तुम कंपनी को लेके आओ। तो कुछ अलग ही चीज़ दे दी उसमें। हाँ तो ठीक है, यहाँ पे एंड करते हैं, आप घर तो चलते हैं। और स्टे विद मी, स्टे हैप्पी, गुड बाय। गाइस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। यहाँ ब्लॉग की एंडिंग कर दी, पता नहीं क्यों कर दी, हमने तो करी नहीं थी अपनी मन से ही।